साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ और साबिक वज़ीर-ए-आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ के कज़न मियां अदरीस बशीर के बेटों मियां फरकान अदरीस मियां उमर अदरीस ने लाहौर प्रेस क्लब में हमरा मैनेजर ब्रदर्स ग्रुप और लीगल टीम के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। मियां फरकान अदरीस रिश्ता में मियां नवाज शरीफ के भतीजा होने के अलावा मियां शहबाज शरीफ के बेटे सलमान शहबाज के हमजुल्फ भी हैं और मियां बरादरान फरकान अदरीस के मामू ससुर भी हैं। मियां फरकान अदरीस कंपनीज ब्रदर्स शुगर मिल्स लिमिटेड चूनिया, ब्रदर्स इंजीनियरिंग लिमिटेड चूनिया और बशीर शुगर मिल्स लिमिटेड के सीईओ हैं, जबकि मियां उमर अदरीस कंपनीज के डायरेक्टर हैं। मियां फरकान अदरीस और मियां उमर अदरीस के हकीकी चचा मियां मोहम्मद असलम बशीर, जो कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ के कज़न हैं, ने मियां फरकान और मियां उमर अदरीस के खिलाफ थाना मॉडल टाउन लाहौर में एक FIR दर्ज करा रखी है, जिसमें इल्ज़ाम लगाया गया है कि उमर अदरीस इसके घर दाखिल हुआ और फरकान अदरीस पर इल्ज़ाम लगाया गया कि SMS के जरिए धमकियाँ दी हैं। इस मौका पर मियां फरकान अदरीस GM कोऑर्डिनेशन ब्रदर्स ग्रुप अमजद परवेज अंजम और एडवोकेट आतिफ खान ने लाहौर 24 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा। तो ये जो फायरिंग की आप बात करना चाह रहे हैं, जिसको बहुत हाईलाइट किया गया है, फायरिंग का कोई ऐसा वाक़या पेश नहीं आया। वो आप मियाँ साहब ने भी आपको बताया, हमारे लायर्स ने भी आपको बताया कि ये जब वो कलाम वाला घर बड़ा इलीगल और बड़ी अजीब तरीके से, आप यूँ समझे कि कभी दुनिया में ऐसा नहीं किसी ने देखा होगा, एक बंदा बाहर से आके किसी को कि ये आपका जगह हुई, पैसे मुझे पकड़ाएं और रजिस्ट्री करवाएं। मज़ेदार बात यह है कि नीचे वाली मंजिल उनके पास है जिनको सेल किया, ऊपर वाली हमारे पास है। तो या तो नीचे वाली भी उनके पास, ऊपर वाली भी होती या नीचे वाली भी हमारे पास होती। तो झगड़ा वहाँ से शुरू हुआ। वहाँ से जब ये ज़बानी बात हुई तो उन्होंने थ्रेट मैसेज किया कि मैं जल्दी आपको एक और सबक भी सिखाने वाला हूँ। तो दूसरे दिन ये वाक़या पेश हो गया कि जी वो फायरिंग हुई और बंदे ज़ख्मी हुए। हम ये कहते हैं कि इन्वेस्टिगेशन में लाएं, जो गार्ड ज़ख्मी रिपोर्ट किया इन्होंने, उनका मेडिकल लाएं, उन बंदों को पेश करें कि क्या किसको गोली लगी, कौन ज़ख्मी हुआ। कोई जब ऐसी बात नहीं है तो फिर सारा झूठा और फेक, सबको नज़र आ रहा है कि ये झूठा और फेक मुकदमा है। कि FIR करवाई गई मॉडल टाउन में कि उनके ऊपर फायरिंग की गई उनके घर में मियाँ उमर की तरफ से, और मियाँ फुरकान ने उनको SMS भेजे थे, जबकि ऑन रिकॉर्ड ऐसा कोई CDR अवेलेबल नहीं है। उसमें हमने बेल फाइल की सेशंस कोर्ट लाहौर में, जो कि अतीकुर रहमान साहब एडिशनल सेशन जज लाहौर ने विदाउट प्रॉपर हेयरिंग डिसमिस कर दी। और अभी इन्वेस्टिगेशन भी कंप्लीट नहीं थी, इन्वेस्टिगेशन में कोई चीज़ ऑन रिकॉर्ड नहीं आई थी। उसके अगेंस्ट हाई कोर्ट में बेल फाइल की गई है जो पेंडिंग है अभी, और यही वो सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताना चाह रहे हैं कि ये हमारे इश्यूज़ हैं जो फॉल्स FIR हमारे खिलाफ करवाई गई है। और वज़ीर-ए-आला पंजाब, IG पंजाब एंड चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उनसे अपील है कि वो मेरिट पर फैसला करें। और उसका पीछे बैकग्राउंड ये था, जिस तरह मैं अर्ज़ कर चुका हूँ, इन्होंने कलाम की प्रॉपर्टी 30 तारीख को नाजायज़ तौर पे धोखेबाजी से हमारी प्रॉपर्टी बेच के पैसे वसूल करके, और उसके बाद इन्होंने एक मुझे मैसेज रास्ते में किया कि मैं तुम्हें सरप्राइज़ दूँगा, वेट करो। और जैसे ही मैसेज आता है उसी रात को ये अगर रात 2 बजे काम हमें अगले दिन सुबह पता चलता है कि सारा ये करके मैं तो अपने राइवल वाले घर में था और मेरे भाई तो यहाँ सो रहे थे, उनको पता ही नहीं इस बात का। तो झूठा मौका बना के झूठी हमारी टेंशन डाइवर्ट करने के लिए इन्होंने काम किया है। और करने का मकसद ये था कि ये जिस घर में हुआ है, ये 2 दिन में ये प्रॉपर्टी सेल कर रहे थे, जिसकी वजह से हमने स्टे ले लिया मॉडल टाउन इस प्रॉपर्टी का। जिस पार्टी को भेजे थे वहाँ भी करके कि मैं बहाना बन जाए, मुझे निकलने का मौका मिल जाए, वो भी 45 करोड़ में इन्होंने सौदा किया था, जिसकी वजह से हमने अगले दिन मैंने स्टे लिया। मियां फरकान अदरीस का ये भी कहना था कि हम आपस में गहरे रिश्तेदार हैं। मेरे चचा मियां मोहम्मद असलम बशीर हमें वरासती हक से महरूम करना चाहते हैं। कैमरामैन खुरम याज के साथ आरिफ भट्टी, लाहौर 24 न्यूज़ लाहौर।